ऑल लंबर पार्ट, इससे थोरेको लंबर जो यहाँ जंक्शन है ये वाला, इससे यहाँ से हम नीचे आ जाते हैं तो ये देखिए यहाँ से फ्लक्चुएशन शुरू हो गया। क्या दिक्कत आ रही है बाबूजी? सर ये हाथ यहाँ से यहाँ तक सुन रखा 24 घंटा, और रात को सो जाता हूँ, नींद आ जाती है, सुबह जो उसको पड़ता है तो दिन में ज्यादा है, और इस पैर में जलन टाइप का दर्द और ये नसन में खिंचाव। काम क्या करते हैं आप? खेती को वजन ज्यादा उठाने का होता है कभी? तो 12 महीने से मैं वजन कुछ भी नहीं उठा रहा था, और 10 महीने से घर बैठे हूँ, कोई काम ही नहीं होता। उससे पहले वजन उठाया था? पहले थोड़ा बहुत उठाते। खेती में इसमें जलन टाइप का दर्द बहुत ज्यादा नीचे से सुन हो रहा है ये? नहीं, सुन नहीं है, सुन तो ये हाथ है, ये इसमें बर्निंग हो रही है। जलन टाइप को, जैसे अब धीरे धीरे जलन यहाँ से शुरू हुई, और फिर अब धीरे धीरे यहाँ भी जलन, पीठ में भी जलन महसूस होती है बैठ कर। This fluctuation is, this side is C3 C4 or this side is C5 C6. C1 C2 से C2 C3 के बीच में इनको यहाँ से स्ट्रक्चर हल्का सा ऑसिपिट डाउन है इस तरफ। See from here, sacrum is slightly fluctuate. We are going, देखो ये the L5 lumbosacral joint is misaligned. We are going. It's all lumbar part. इससे thoraco lumbar जो यहाँ जंक्शन है ये वाला, इससे यहाँ से हम नीचे आ जाते हैं तो ये देखिए यहाँ से फ्लक्चुएशन शुरू हो गया। ये देखिए ये फ्लक्चुएट्स L2 आते, ये यहाँ से इलियोसासिन थोरेकोलम्बर फेशिया भी यहाँ से पूरा टाइट हुआ है इनका। इस तरफ देखे तो मसल थोड़ी वर्स्ट है, और इस तरफ देखे तो ये फेशिया पूरा टाइट हो रखा है। ठीक है सर, इस पे लेटिए आप आराम से। बिल्कुल ढीला छोड़ दीजिए बाबूजी। ब्रीथ इन, सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए। सीधा लेट जाइए प्लीज। इस हाथ में दर्द जा रहा है बाबूजी? हाँ जी। ये देखिए ये कोई दर्द आ रहा है? नहीं आ बस ये नहीं, ये वाला और ये वाला देखिए, ये वाला मैं जो दबा रहा हूँ ये आ रहा है, ये दर्द, ये आ रहा है ना, ये ठीक है, बिल्कुल ही अच्छा। सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, वापस छोड़िए। पहले जितना ही है कम है? अब नहीं, यह जगह दर्द थोड़ा सा, यहाँ इस जगह था दर्द था क्या ये, अब तो अब ये जगह है दर्द, पहले नहीं। कितना है? उतना ही है, कम है, ज्यादा है? अब फिलहाल में नहीं दर्द नहीं है ना, तो भूल जाइए उसको। सांस लीजिए, छोड़। अपने देश में सबसे ज्यादा किसान ही तो मेहनत करते हैं सर। बस छोड़िए, सांस छोड़िए, एक बार वापस सांस लीजिए, छोड़ दीजिए, छोड़िए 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 छोड़िए, बस सांस लीजिए, छोड़िए। The foot, this is right and left. Right is slightly shortened. पैर में इसमें दर्द जा रहा है ना? सांस लीजिए, छोड़िए, एक बार वापस लीजिए, सांस लीजिए, छोड़िए, बिल्कुल लूज। यस, करवट मेरी तरफ ले लीजिए बाबूजी, यहाँ से ऐसे हल्का इतना ही पकड़ लीजिए, बस। इस वाले पैर को मोड़ के लाइए, इसको सीधा कर दीजिए, बिल्कुल ढीला, आराम से रिलैक्स छोड़ दीजिए, बॉडी को ढीला छोड़ दीजिए। इधर दर्द आता है कहीं? यहाँ कहीं? यहाँ? पैर में इसमें दर्द है नीचे वाले में?
सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए। इधर टर्न कीजिए। बिल्कुल सर, शरीर बिल्कुल रिलैक्स और लूज छोड़ देना है आपको। सांस लीजिए, छोड़ दीजिए आराम से। सांस लीजिए पूरा अंदर, छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए। ओके, एक बार और सांस लीजिए, छोड़िए, बिल्कुल इधर छोड़िए। सांस लीजिए, बस सांस लीजिए। आप इस तरफ देखिए, हाथ दोनों लॉक करिए, उधर देखिए। सांस लीजिए, छोड़िए, बैठिए। मेरे हाथ के ऊपर हाथ लाइए, कौनी कसम। सांस लीजिए, छोड़िए। ये वाला हाथ इधर दीजिए, इधर छोड़िए। रिलैक्स। चलिए बाबूजी, थोड़ा सा चल के देखिए।